वाओ, ये देखो पुलिस वाली कार। पुलिस वाली कार जा रही है। मुझे लगता है आज किसी ने चोरी की है या किसी ने गुंडागर्दी। हो सकता है कि किसी का एक्सीडेंट भी हो गया। चलो जाओ पुलिस, तुम्हारा जाना ज़रूरी है। घूम के जाओगे? यस जाओ। बाय बाय पुलिस वाली कार। ये देखो, ये वाली लड़की स्कूटी चला रही है। ये लड़कियों की फेवरेट होती है स्कूटी। काफ़ी अच्छी है ये वाली स्कूटी। ये देखो, ओ नो, गिर गई। चलो खड़ा करते हैं इसको। ये देखो, येलो है, येलो ब्लू, और इसका टायर भी पिंक है। बाय बाय, जाओ तुम। ये देखो गई, टाटा। ये देखो सुपर 7 बस। वाह, काफ़ी सुंदर बस है ये देखो इंद्रधनुष। ये देखो, ये किस पिकनिक जाती है। ये मेहमानों को पिकनिक लेके जाएगी। बाय बाय सुपर 7 बस, गो। वाह, रेड कलर का ट्रैक्टर। ओहो, ये देखो काफ़ी सुंदर है। इसके टायर तो देखो कितने अच्छे हैं। आगे वाले टायर भी देखो। वाह, इस ट्रैक्टर का नाम है स्वराज 855, मतलब 855 ट्रैक्टर। बाय बाय। मुझे लगता है ये खेत में काम करने जा रहा होगा। ट्रैक्टर ज़्यादा फार्मिंग के काम में ही आते हैं। वाह, इनको किसानी रखते हैं। बाय बाय। वाह, ब्लू ब्लैक बुगाटी। ये देखो, इसकी नंबर प्लेट 73 नंबर है इसके। तो बच्चों, लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, गो।